घरेलू नुस्खे। मैं हेमा गुप्ता आप सबका स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। आइए जानते हैं सर्दी खांसी जुकाम का घरेलू उपचार। आप अमृतधारा की एक बूंद छोटे बच्चों के लिए और बड़ों के लिए 4-5 बूंदे चीनी या बताशे में डालकर दिन में 2-3 बार दे सकते हैं। दूसरा उपाय है साबुत धनिया 1 बड़ा चम्मच, 3-4 तुलसी के पत्ते, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा कुचलकर या सौंठ पाउडर 2 चुटकी, 1 देसी पान का पत्ता टुकड़े कर 2 काली मिर्च कूटकर, 2 चुटकी अजवाइन, 1 लौंग को कूटकर, थोड़ा सा तेजपत्ता छोटे टुकड़ों में, स्वादानुसार धागे वाली मिश्री। सबको 2 गिलास पानी में आधा पानी रह जाने तक उबालें। फिर छानकर थोड़ा सा शहद भी डाल सकते हैं इसमें। थोड़ी थोड़ी देर में बच्चों को जैसे 4-4 चम्मच या 2-2 चम्मच पिलाएं और बड़ों को आधा कप तक पिला सकते हैं। दिन में 2-3 बार दें। हल्का गुनगुना ही पिलाना है, सिप सिप करके। नाक में 2-2 बूंद गाय का देसी घी या सरसों का तेल गुनगुना करके लेटकर डालें सुबह और रात को। सरसों तेल गरम करके उसमें सेंधा नमक मिलाकर छाती, पीठ, गले, पैरों के तले की अच्छे से आप मालिश करें दिन में 2-3 बार। नाभि और कान में भी सरसों का तेल हल्का गुनगुना करके आप डालिए। आप देखें आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। ठंडे पानी का प्रयोग नहीं करना, आपने थोड़ा हल्का गुनगुना ही पानी पीना है। ठंडे पदार्थों का सेवन नहीं करना। आप करके देखिए, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। धन्यवाद। मेरा नाम पूनम गुप्ता है, एज 54 इयर्स। हेमा दीदी और ग्रुप के सभी मेंबर्स को नमस्कार। अभी 8 या 10 दिन पहले मुझे थोड़ा सा कोल्ड हो रहा था और नोज से मेरे बार बार पानी आ रहा था। तो मैंने देखा कि मैं क्या नुस्खा यूज़ करूं, तो तभी किसी और ग्रुप मेंबर ने पूछा था कि उनकी 6 साल की बेटी है और उसको एस्थमेटिक खांसी है। तो मुझे भी थोड़ी सी खांसी थी वैसी ही, और कोल्ड तो हो ही रहा था। कोल्ड का भी नुस्खा दीदी ने बताया था, तो मैंने वही नुस्खा यूज़ किया। मैं यहाँ पे वो नुस्खा बता देती हूँ। वो नुस्खा यूज़ किया मैंने, पान का पत्ता वाला नुस्खा बताया था। और जो तेल है लगाने के लिए वो मैंने बना के रखा हुआ ही है बहुत टाइम से। तो वो मैंने तेल अपने गर्दन पे लगाया और मुझे बहुत आराम मिला। जो नुस्खा दीदी ने बताया था उससे मुझे बहुत ही ज़्यादा आराम मिला। 2 दिन तक मैंने लगातार लिया, दिन में 3 बार वो नुस्खा लिया 2 दिन तक। और मुझे फिर मतलब 2 दिन लेने के बाद ही उससे बहुत अच्छा आराम हो गया। दीदी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपके नुस्खे जो होते हैं घर बैठे बैठे यदि हम उन नुस्खों को सेव कर लेते हैं, किसी को भी बताए जाते हैं या हमें भी बताए जाते हैं, तो वो आगे भी काम में आ जाते हैं और ना ही डॉक्टर के जाना पड़ता और हमारा पैसा भी खर्च नहीं होता और हमारे को एलोपैथिक दवाइयाँ भी नहीं लेनी पड़ती। बहुत बहुत धन्यवाद दीदी, नमस्कार।